फ्रेंड्स, वेलकम टू डॉक्टर गुरप्रीत कौर आनंद ढाबा। ठंडियों की वजह से सबको सर्दी जुकाम कफ बहुत हो गया है। आज मैं छोटी सी होम रेमेडी लाई हूँ, नेचुरल एंटीबायोटिक। यस, हमें सर्दी हो जाए, कफ हो जाए ना, सो हम बहुत जल्दी आजकल डॉक्टर्स हमें एंटीबायोटिक्स प्रिस्क्राइब करते हैं, बट बीइंग अ नेचुरोपैथी डॉक्टर आई वुड ऑलवेज प्रेफर कि आप एंटीबायोटिक्स ना लें जब तक बहुत ज़रूरी ना हो, बिकॉज एंटीबायोटिक्स आपके शरीर को अंदर से कमज़ोर कर देते हैं, जो आपके गुड गट्स हैं उन्हें ख़त्म कर देते हैं। सो इट्स ऑलवेज बेटर टू बी एट अ सेफर साइड। ये देखिए, ये मैंने एक तवा ले लिया है। मैं पहले गैस ऑन कर दूंगी, फिर मैं आपसे बात करती हूँ। हमें इस तवे को बहुत हाई फ्लेम पे हीट कर लेना है। जब तक ये हीट होता है, मैं आपको बताऊं, ठंडियों में पूरा दिन जितना हो सके गुनगुना पानी पीजिए। बाहर निकलते हुए कान में रुई डाल के निकलिए। मैंने अपने चैनल पे हेल्थ ड्रिंक एक वीडियो डाला है, उसे देखिए, वो ड्रिंक ज़रूर पीजिए। एंड ओवरऑल अगर आपको फिर भी सर्दी जुकाम कुछ हो जाए तो ये जो मैं रेमेडी बता रही हूँ ये ज़रूर कीजिए घर में। उसके अलावा आपके गुड नाइट मशीन पे बेशक उसमें रिफिल लिक्विड हो, ख़त्म हो या भरी हो, इट डजेंट मैटर, आप उस पर खूब सारे कपूर के इस तरीके से टैबलेट्स दाने रख दीजिए एंड स्विच इट ऑन। पूरे दिन हर रूम में ये चालू रखिए। और इट वुड बी ऑलवेज बेटर अगर आप ये खाली भी ले लें। अगर ये भरा हुआ नहीं भी है तो इट्स वेरी गुड, एज ये जो खाली होता है, इट्स इफ इट्स एम्प्टी, ये बहुत जल्दी असर करेगा कपूर। पूरे घर में पॉजिटिविटी का एनवायरनमेंट रहेगा, इन्फेक्शंस नहीं फैलेंगे एक दूसरे को। इट्स लाइक यू कैन से अ मैजिक रेमेडी फॉर द होल ईयर, 12 months यू कैन पुट दिस, अप्लाई दिस। स्पेशली इससे मस्किटोज भी दूर रहते हैं। और एक और चीज़, अगर आप नींबू को काट लें और आधे आधे नींबू में 6-7 दाने लौंग के लगा के खिड़कियों पे रख दें, हर विंडो पे एक रख दें, तो उससे भी मच्छर दूर रहेंगे, घर में पॉजिटिविटी का एनवायरनमेंट रहेगा, बीमारियों से, इन्फेक्शन से दूर रहेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तवे को बहुत तेज़ गर्म कर लिया है। अब हमें फ्लेम ऑफ कर देनी है और इस तवे पे हम एक बड़ी चम्मच टर्मरिक पाउडर डाल लेंगे। इसे अच्छे से फैला लेंगे। आप देख रहे हैं, इसे हल्दी की धुरी कहते हैं। इसे इनहेल कीजिए। इसे इस तरह से इनहेल कीजिए। इससे स्पेशली रात के समय जो ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स हैं, प्लस में जो आपको बहुत कंटिन्यूसली नोज आपका बह रहा है, उससे आपको रिलीफ मिलेगा। इट विल वर्क एज एन नेचुरल एंटीबायोटिक फॉर योर बॉडी। यू विल हैव अ साउंड स्लीप। इसे 4 से 5 मिनट तक इसे इनहेल करते रहिए, नॉर्मल ब्रीदिंग। बच्चे हैं छोटे, मेरा भांजा है 6 महीने का, उसे भी सर्दी हो गई थी। मैंने अपनी बहन को उसे ये हल्दी की धूरी देने के लिए कहा। तो बिलीव करिए, छोटे बच्चों को इन चीज़ों का असर बहुत जल्दी होता है। ओवरनाइट उसकी सर्दी गायब हो गई, एज पर वॉट माई सिस्टर सेड मी। ये बहुत मैजिकल है। आप इसे दिन में हर 2-3 घंटे में ले सकते हैं। और जो हेल्थ ड्रिंक मैंने बताई है उसे दिन में 2 बार ले सकते हैं। जो मैंने गुड नाइट मशीन पे कपूर रखने के लिए कहा है, कंटिन्यू विद दैट ऑल्सो। एंड विंडोज़ पे जो मैंने लाइम काट के उसके अंदर लौंग के 6 से 7 दाने उसमें डाल के आप विंडोज़ पे रख दीजिए। ये देखिए, इस तरीके से आप इसे इनहेल करते रहिए। आप छोटे बच्चों के बेड पे ले जाइए, रूम विंडोज़ दरवाजे सब बंद कर दीजिए जब ये आप कर रहे हैं। सिर्फ दूरी लेने वाली कोई नहीं, बल्कि घर में सबको इसका बहुत ही अच्छा इफेक्ट मिलेगा।
बच्चे से 2 से 3 फीट दूर रख के ये तवा, उसे हिलाते रहिए कंटिन्यू। अपने आप ये हल्दी की दूरी का जो सेक है उस तक पहुंच जाएगा। हमें जितना हो सके नेचुरल तरीके से अपने आप को सही करना चाहिए। सर्दी तो जी देखिए, आप दवाई लें या ना लें, 7 दिन तो आपको परेशान करेगी ही। सो बेटर है आप, you know, I'm not against any allopathic medicines. I'm only trying to say is be as natural as you can, as much as possible. बहुत ही कोई वर्स सिचुएशन है, उसके लिए एंटीबायोटिक्स लेनी पड़ती है, एलोपैथिक मेडिसिन भी लेनी पड़ती हैं, बट स्टार्टिंग सिचुएशन है, यू कैन कंट्रोल इट। यस, पूरा दिन वार्म पानी पीते रहिए। मैं बहुत ही जल्द आपको काढ़ा बनाना भी सिखाऊंगी। आप इस तरीके से इस तवे को बेड के नीचे रख दीजिए, पूरी रात इसकी हल्की हल्की सी सौंधी सौंधी सी खुशबू फैलती रहेगी, जिसकी वजह से ब्रीदिंग प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, आप अच्छे से ब्रीथ कर पाएंगे। उम्मीद है आपको ये रेमेडी अच्छी लगे, आप ट्राई करिए, ज़रूर ट्राई करिएगा। एंड प्लीज़ मैं आपके कमेंट्स का वेट करूँगी कि आपको इसका क्या बेनिफिट्स मिले हैं मेरी ये छोटे छोटे टिप्स के। एक और टिप है जो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ, उसके लिए हमें कुछ नीलगिरी के पत्ते चाहिए, यूकेलिप्टस लीव्स। ये मैंने कुछ यूकेलिप्टस लीव्स ले लिए हैं। आप एक छोटा सा पैन ले लीजिए। इन यूकेलिप्टस लीव्स को हमें बर्न करना है। 5 या 6 यूकेलिप्टस लीव्स आप रोज रात में घर में बर्न करिए। इसकी एरोमा से घर में पॉजिटिविटी रहेगी, नेगेटिव एनर्जी दूर चली जाएगी अगर है तो। सर्दी, जुकाम, वायरल, इन सब चीज़ों के लिए बहुत अच्छी रेमेडी है। प्लस में इसके हजारों गुण हैं। इट इज़ अ वेरी इजी वे टू प्योरीफाई योर होम, प्योरीफाई योर सोल, योर बॉडी। इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी बहुत अच्छे हैं। इट प्योरीफाइज योर नर्वस सिस्टम, योर ब्लड, इम्प्रूव्स योर ब्लड सर्कुलेशन। या आप कहीं भी कर सकते हैं। अगर आपका घर बड़ा है तो प्लीज़ इसे हर रूम में ले जाइए, अच्छे से फैला के करिए। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। ये देखिए जो धुआं उठ रहा है इससे, ये बहुत ही इफेक्टिव है। अब इसे मैं सब पूरे को जला लूंगी धीरे धीरे। इसमें मैं कुछ कपूर के टैबलेट्स भी डाल दूंगी, जिससे मुझे कपूर के भी और ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। प्लस में ये पत्तियां भी अच्छे से बर्न हो जाएगी। प्लीज़ ये सब ज़रूर करिए। मेहनत का काम है, दवाई खोल के खा लेना, पानी पी लेना बहुत आसान है। हेल्दी रहने के लिए मेहनत करना पड़ता है, एंड दैट्स द इजीएस्ट एंड द बेटर वे आई फील, राइट? प्लीज डू ट्राई ऑल दिस। और मुझे बताइए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको इन सब चीज़ों से क्या फ़ायदा हुआ है। आप कंटिन्यू इसे 6-7 दिन करिए, आपको फ़र्क ज़रूर दिखेगा। और कुछ चीज़ों का असर आपको एक बार में ही दिखेगा। हल्दी की धूरी, कपूर गुड नाइट पे लगा हुआ, यू विल फील द चेंज इन द एनवायरनमेंट एंड योर हेल्थ
ASE. You can continue all this. अगर आपकी दवाइयाँ चल रही हैं उनके साथ भी आप ये सब कंटिन्यू कर सकते हैं, इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। अगर आपको मेरी ये हेल्दी टिप्स पसंद आए हों तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करिएगा, शेयर करना ना भूलिए, एंड ऑल्सो प्लीज़ डोंट फॉरगेट to press the bell icon so that you can get the notifications of my new upcoming videos. Thank you. Happy winters. Enjoy your winters. Be healthy.